हाय फ्रेंड्स, मैं हूं महाफिज रशीद। मैं आज आप लोगों के साथ कोल्ड कॉफ के बारे में कुछ जानकारी दूंगी और उसके कुछ होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में कुछ जानकारी दूंगी। कोल्ड कॉफ दो तरह की होती है, एक होती है एक्यूट और एक होती है क्रोनिक। पहले हम जान लेते हैं कोल्ड कॉफ होने की कारण क्या क्या है। कोल्ड कॉफ होने के कारण जो कारण है वो है एलर्जी के कारण हो सकती है, और दूसरी जो कारण है, अगर हम ठंडी चीज़ ये खा लेते हैं और इसके कारण भी हमें कोल्ड कॉफ हो सकती है। अगर हम ये बहुत ज़्यादा सिगरेट पिएंगे, सिगरेट ये पीने की वजह से ही हमें एक कोल्ड कॉफ हो सकती है। अभी ये वायरल इन्फेक्शन की कारण भी हमें एक कोल्ड कॉफ हो सकती है। तो अब फ्रेंड्स, हम अब चलते हैं होम्योपैथी मेडिसिन की तरफ। तो होम्योपैथी ये मेडिसिन में जो ये पहले जो मेडिसिन है वो है एंटीम क्रूड 30। हम आपको दिखा देते हैं, लिख लीजिए एंटीम क्रूड 30। इस मेडिसिन को आपको 2 बूंद एक बार सिर्फ सुबह लेना है। एंटीम क्रूड 30 को आपको एक बार 2 बूंद सुबह लेना है। आप डायरेक्ट टंग में ऐसे ले लेंगे, छिप खुल के ऐसे डायरेक्ट टंग में ले लेंगे। हम आपको इसकी एक पिक्चर एक ऊपर लगा देंगे, आप उसे देख लीजिएगा। आप एसबीएल की एक खरीदिएगा 30 ml, उसकी प्राइस 80 रुपये होगी। और दूसरी जो मेडिसिन है वो है इपिकाक 30। ये देख लीजिए इपिकाक 30, ये भी बहुत ही अच्छा मेडिसिन है ये कोल्ड कॉफ के लिए। इस मेडिसिन को आपको शाम के टाइम लेना है। ये 2 बूंद आप डायरेक्ट टंग में दे देंगे, ऐसे खोल के ऐसा टंग में दे देंगे। तो इन दोनों मेडिसिन को आपको यूज करना होगा। जो एंटीम क्रूड 30 है, इस मेडिसिन को आपको लेना है सुबह टाइम 2 बूंद डायरेक्ट टंग में। और दूसरी जो मेडिसिन है इपिकाक 30, इस मेडिसिन को आपको लेना है शाम के टाइम 2 बूंद डायरेक्ट टंग में लेना है। और एक सिरप है और एक बाई कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। जो सिरप है वो है, देख लीजिए स्टूडाल कॉफ सिरप। ये एसबीएल की स्टूडाल कॉफ सिरप आती है। ये इस मेडिसिन को आप यूज करेंगे तो आपकी जो कोल्ड कॉफ की यही प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। अगर आपकी ये कांसी, सूखी कांसी हो या गीली कांसी हो, अगर आप बहुत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं उसके कारण अगर आपकी कोल्ड कॉफ की प्रॉब्लम हो चुकी हो, तो ये इस मेडिसिन को यूज करने से आपकी जो कोल्ड कॉफ की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। तो स्टूडाल मेडिसिन को आपको लेना है 5 ml। इस मेडिसिन को आपको 5 ml लेना है, एक बार सुबह, एक बार दोपहर को और एक बार रात को। और चौथी जो मेडिसिन है वो है बाई कॉम्बिनेशन 6। देख लीजिए एसबीएल बाई कॉम्बिनेशन नंबर 6। ये मेडिसिन भी कोल्ड कॉफ के लिए बहुत अच्छा है। इस मेडिसिन को आपको 2 गोली चूसना है, एक बार सुबह और एक बार दोपहर को और एक बार रात को। तो हमने आपको कोल्ड कॉफ के लिए, अगर आपकी एक्यूट कोल्ड कॉफ हो, अगर आपकी क्रोनिक कोल्ड कॉफ हो, अगर आपकी जैसी भी कोल्ड कॉफ हो, अगर आप इन चारों मेडिसिन को यूज करेंगे तो आपकी जो कोल्ड कॉफ की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। हम आपको एक फिर से बता देते हैं कि कौन कौन सी मेडिसिन है। पहले जो मेडिसिन है वो है एंटीम क्रूड 30। इस मेडिसिन को आपको 2 बूंद डायरेक्ट टंग में लेना है, एक बार सुबह के टाइम। दूसरी जो मेडिसिन है वो है इपिकाक 30। इस मेडिसिन को आपको लेना है शाम के टाइम 2 बूंद डायरेक्ट टंग में। तीसरी जो मेडिसिन है वो है एसबीएल स्टूडाल कॉफ सिरप। इस मेडिसिन को आपको 5 ml लेना है सुबह, दोपहर और रात को। और चौथी जो मेडिसिन है वो है बाई कॉम्बिनेशन नंबर 6। इस मेडिसिन को आपको 2 गोली चूसना है, एक बार सुबह, एक बार दोपहर को और एक बार रात को। फ्रेंड्स, तो आज के लिए बस इतना ही। मेरा इस वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट कर बताना, और मेरे इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं इन सारे मेडिसिन को की एक पिक्चर लगा दूंगी और इसकी जो प्राइस है मैं वो भी आपको लिख दे दूंगी। तो आप किसी भी होम्योपैथी शॉप से एक खरीद लेना। अगर आपकी कोल्ड कॉफ की, अगर आपकी ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो आपकी जो आसपास में होम्योपैथिक जो
डॉक्टर है उसे ज़रूर दिखा लेना। तो आज के लिए बस इतना ही।